Hello, lovely kids. How are you all? I hope you all are fantastic, studying at home and taking care of yourself. So, in the previous class, I have taught you articles. So, today also we are going to continue with articles itself. So, in articles, I told you about A and the. So, when A is used, A is used before consonant sound. Consonant sound means the words which are not vowels. Vowels means A, E, I, O, U. These are vowels. And with this we use an. An hum kiske saath use karte hain? Vowels ke saath. That is A, E, I, O, U. And A is used with consonant sound. And if we talk about the is used with specific thing, means jo cheez humko clear hoti hai. Yes, and it is used when the word is repeated for the second time. Jab hum kisi word ko second time use kar rahe hote hain, so instead of a or an we use the. And the is used with specific things like sun, मून, जो चीज के हमें पता है कि वो चीज है उनके साथ हम द यूज करते हैं. सो नाउ टुडे वी विल डिस्कस मोर अबाउट द एंड वी विल डू द बुक एक्सरसाइज. यूज्ड व्हेन वी टॉक अबाउट द सेम नाउन द सेकेंड टाइम. जो हम किसी सेम नाउन के बारे में बात करते हैं सेकेंड टाइम, दैट इज अबाउट अ पर्टिकुलर थिंग. जब हम कोई चीज को फिर से रिपीट करते हैं फॉर द सेकेंड टाइम, देन वी यूज the. But if we will talk about the one time, then we will use a or an according to the consonant and vowel sound. Now example, the sun is hot. Do you know about sun? Sun is one, and you know ki ye cheez hai, aapne khud dekha hai. So with this we will use the. The moon shines in the sky. Have you seen moon? You see moon regularly, daily. So with this it is clear the is used with specific thing. जो चीज हमें पता है कि हाँ ये पर्टिकुलरली चीज है जिसकी चीज जिसके बारे में हम श्योर हैं. The is used before the names of oceans, seas, mountain ranges, rivers, historical monuments, books and newspaper and the directions. इन सब के साथ the use होता है. So now let's have a look at the book exercise. Now grammar and usage. Read these sentences. Kaku lived in a village. Why a is used? Because v is not a vowel. So with this we are using a. Kaku's school was next to old ground. Why we are using an? Because O is an vowel. He loved walking past the fields. And walking past the fields and the lake. Why we are using fields? Because why we are using the fields? Can you tell me? क्योंकि field ऐसी चीज है जो इसके बारे में हमें पता है, हम उसको पहले से ही जानते हैं. Lake, fields, specific चीज है कोई? So with this we are using the. So what we have learned? We have learned how to use a and the. We use a before a consonant, a village, and before a vowel, an old ground. We use the before the name of things we know already. हमें इसके बारे में पहले से पता है, इसलिए हम उसके आगे the use कर रहे हैं. Now, take the correct articles in these paragraph. I am Aditya. I am in class 3. My father is a or an engineer. He is an vowel. So that's why we are putting a tick at N. Very good. He builds machines
एंड इंजन्स, क्या करते हैं उसके पापा, बिल्ड करते हैं मशीन्स एंड इंजन्स। ही वर्क्स इन डैश फैक्ट्री, फैक्ट्री इन अ फैक्ट्री आएगा कि इन द फैक्ट्री आएगा, इन अ फैक्ट्री। माई मदर इज द आर्किटेक्ट और एन आर्किटेक्ट, एंड बिकॉज ए इज एन वॉवल, शी ड्रॉज द डिजाइन्स फॉर बिल्डिंग्स। सो मदर ड्रॉ द डिजाइन्स फॉर द बिल्डिंग। शी वर्क्स इन अ ऑफिस और एन ऑफिस। वाई वी आर यूजिंग एन, बिकॉज ओ इज एन वॉवल। आई हैव अ और एन एल्डर ब्रदर, एन एल्डर ब्रदर। Why an? Because E is an vowel. Or a younger sister, younger. Here. Why? So Y is not a vowel. Now the next one. We live in a small house or the small house. In a small house. A. Why we are using a? Because as is not a vowel. We will move into a flat next month or an flat. A, because F is not a vowel. An or the flat is on the second floor. So, the flat. Why we are using the flat? Because hum flat pehle yahan par use kar chuke hain. So, we are using the noun again for the next time. That's why we are using the. मैंने बताया था ना आपको, अगर हम किसी नाउन को दूसरी बार रिपीट करते हैं सो वी विल यूज द एट दैट टाइम। और द सेकेंड फ्लोर ऑफ द बिल्डिंग और एन बिल्डिंग, अभी हमने बिल्डिंग के बारे में भी बात करी थी। यस, सो दैट्स वाई वी आर यूजिंग द, बिकॉज बिल्डिंग्स के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। देयर इज अ टेरिस और द टेरिस, अ टेरिस ऑन द टॉप फ्लोर। अ बिकॉज टी इज नॉट अ वॉवल। ऑफ द बिल्डिंग, बिकॉज बिल्डिंग के बारे में हम बात कर चुके हैं। माई ब्रदर सिस्टर एंड आई वॉन्ट टू हैव अ स्मॉल गार्डन। क्या चाहिए हमको? स्मॉल गार्डन ऑन द टेरिस। विद दिस वी हैव कंप्लीटेड ए एंड द। नाउ I will teach you what are countable and uncountable noun. So, we have learned some words can be counted while other words cannot be counted. So, let's have a look which words we can count and which words we cannot count. Countable and uncountable noun. Anything that can be counted using numbers. कुछ भी जो हम नंबर्स के थ्रू काउंट कर सकते हैं, जिसको हम नंबर्स काउंटिंग के थ्रू काउंट कर सकते हैं, दैट आर कॉल्ड काउंटेबल। काउंटेबल का मतलब ही होता है काउंटिंग, यू कैन काउंट। और जो नाउन्स और जो वर्ड्स यू कैन नॉट काउंट यूजिंग नंबर, जिसको नंबर्स के थ्रू आप काउंट नहीं कर सकते, दैट इज कॉल्ड अनकाउंटेबल नाउन। लाइक बुक आप काउंट कर सकते हो, कार काउंट कर सकते हो, यस वन कार, टू कार, सेवन कार, एट कार्स। फ्लावर काउंट कर सकते हैं। फ्रॉक, यस यू कैन काउंट वन फ्रॉक, टू फ्रॉक, सेवन फ्रॉक्स। डॉग्स, एक्स, कैंडल्स, फ्रेंड्स, टेबल्स एक्सेट्रा, ये सब चीजें आप काउंट कर सकते हो। लेकिन अनकाउंटेबल नाउन वो होते हैं, एनीथिंग दैट कैन नॉट बी काउंटेड यूजिंग नंबर्स। वो नाउन, दो वर्ड्स जो हम काउंट नहीं कर सकते नंबर्स के थ्रू, दैट आर कॉल्ड अनकाउंटेबल नाउन्स। लाइक मिल्क, शुगर। मिल्क काउंट कर सकते हो, काउंट कर सकते हो। वन मिल्क, टू मिल्क बोलते हो कि वन लीटर मिल्क बोलते हो या टू लीटर? वन मिल्क तो नहीं बोलते, टू मिल्क तो नहीं बोलते, उसके साथ आप कुछ एडिशनल ऐड करते हो। वन ग्लास ऑफ मिल्क, यस टू ग्लास ऑफ मिल्क। वन स्पून ऑफ शुगर, आपको इसमें कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ रहा है इस चीज को एक्सप्लेन करने के लिए। वाटर, वन वाटर नहीं बोलते हो आप, वन ग्लास ऑफ वाटर। टू बकेट्स ऑफ वाटर, वन टी स्पून ऑफ टी।
वन स्पून ऑफ सॉल्ट, वन ऑयल कभी नहीं बोलते, जब हम इसमें हमें इसमें कुछ ना कुछ एडिशनल ऐड करना पड़ रहा है. सो दीज आर कॉल्ड काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल. काउंटेबल मीन्स दैट कैन बी काउंटेड यूजिंग नंबर्स एंड अनकाउंटेबल मीन्स दैट कैन नॉट बी काउंटेड यूजिंग नंबर्स. आई होप यू हैव अंडरस्टूड. नाउ लुक एट द एक्सरसाइज. Look at these words. They are the names of things that we can count one by one. Village, village, villages. What we have done? Villages. ES क्यों लगाया है? ES क्यों लगाया है? Because they can be counted. Yes. Train, trains. S लगाया. क्यों S लगाया? Because it can be counted. Hill, hills. We have added S because it can be counted. Elephants, bandages. Okay, complete the list by adding S if they can be counted and put a cross against the others. S हमें उनके साथ लगाना है जो count कर सकते हैं और cross लगाना है जो हम animals कर सकते हैं count, तो S लगा दिया. Wildlife, wildlife jungles and कितने wildlife हैं उसमें, कितने animals हैं, क्या है, वी नेवर नो. सो वी कांट एड एस. सो दिस इज क्रॉस. कॉटन, कॉटन को काउंट कर सकते हो, काउंट कर सकते हो क्या? नो. सो वी हैव पुट पिकॉक्स. काउंट कर सकते हैं, सो वी हैव एडेड एस. फंस, फंस एड कर सकते हो? नो. वाटरमेलन्स, इसको हम एड काउंट कर सकते हैं, वन वाटरमेलन, टू वाटरमेलन्स, थ्री वाटरमेलन्स. क्लासरूम्स, इसे भी काउंट कर सकते हैं, सो इसमें हमने ऑयल, ऑयल को काउंट कर सकते हो? नो. कलर, यू कैन काउंट कलर्स? यस. शुगर, शुगर को हम काउंट नहीं कर सकते.